हेलो दोस्तों, अपन ने आज मंगाया डिजिटेक का ब्लूटूथ माइक। देखते हैं इसकी, करते हैं अनबॉक्सिंग। ठीक है। ये देखिए, पैकिंग तो बढ़िया है। अपन ने डायरेक्ट कंपनी से मंगाया, कोई फ्लिपकार्ट वगैरह से मंगाया। डिजिटेक की जो साइट है वहाँ से मंगवाया। तो इसकी पैकिंग खोलते हैं। ये इसके ऊपर पूरे पे एक पॉलीथीन की लेयर है। ठीक है, ये खुलेगा कैसे? ये देखो, लो जी, ये ऊपर इसका डिजिटेक का लोगो लगा हुआ है। ये वैसे ही है। ये देखिए, ये है इसका मेरे हिसाब से केस। ठीक है, एक ये हो गया। देखता हूँ मैं भी, अभी मेरे को पता नहीं है क्या क्या चीज़ है। ये हो गया माइक दो, बढ़िया। काफ़ी अच्छा है इसका। ये इसकी माइक की भी टेस्टिंग करेंगे अपन। अच्छा, दोनों भी चिपक जाते हैं ऐसे? अच्छा, पर ये भागते हैं ऐसे, ऐसे चिपक जाते हैं। चलो, इनको रख देते हैं यहाँ पे अभी फ़िलहाल। ये लेफ़्ट राइट का तो कोई हिसाब किताब है नहीं है मेरे ख्याल से। अच्छा, अभी इन पर टेप लगी हुई है, चार्जिंग वाली हिसाब किताब है नहीं। बाकी देखते हैं इसमें क्या है। ये एक बुकलेट सी है, और जी इसके अंदर ये मेरे ख्याल से है। अच्छा, ये कुछ सामान सा है इसके अंदर। ये है आईफोन वाली और सी टाइप वाली। इसमें तो काफ़ी भरा पड़ा है, क्या है? अच्छा, ये C2C आ गई एक। ठीक है जी। और ये दो आगे मेरे ख्याल से क्लिप वाले, जो टांगने के लिए यूज होंगे। ये इसके साथ ऐसे लग के ऐसे यूज होंगे माइक। ठीक है, और अच्छा, ये इसके साथ भी, अच्छा ये इसके साथ भी चिपक सकता है। इसके साथ भी, इसको उतार के रख भी सकते हैं, फिर इसकी ज़रूरत नहीं है। ये रखना है तो रख लो, नहीं तो मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं है इसकी। ठीक है, ये दो हैं अपने पास, इनको करते हैं साइड। देखेंगे इसमें क्या है जी। इसमें क्या है? इसमें है एक केबल, डाटा केबल सी और USB। और इसके अंदर है
ये कैमरा वगैरह के लिए यूज़ होती है, ये ऑक्स है दोनों साइड से। ठीक, इसका ये हो गया, ये हो गया। और इसके अंदर कुछ शायद माइक के ऊपर लगाने वाले कवर है ऐसे, जहाँ तक मेरे को लग रहा है। पढ़ देता हूँ, क्या ही काम आएगी ये बाद में, कहीं नहीं कुछ काम आती है। अच्छा ये पर ये एक ही दिया हुआ शायद, कि दो है? एक ही दिया हुआ है। दो नहीं है, एक ही है। ये ऐसे रैप करने के लिए होगा। पर एक दिया हुआ है इन्होंने, क्यों दिया हुआ है एक? दो नहीं दिया हुआ, अच्छा दो है केरा। ठीक है, दोनों का है। ठीक है दोस्तों, फिर अब इसकी करते हैं माइक की टेस्टिंग और फिर देखते हैं।